Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के इलाज की। दोस्तों, खांसी का एक असरदार इलाज है लौंग से। लौंग एक नेचुरल एंटीबायोटिक है। ये सब तरह के इन्फेक्शंस को जड़ से खत्म करती है और खून को भी साफ करती है। लौंग मुंह के अंदर के सारे कीटाणुओं को खत्म कर डालती है और इस कारण खांसी के लिए एक बेहद कारगर दवा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इस लौंग को खांसी के लिए कैसे यूज करना है। इसको यूज करने का तरीका बहुत आसान है। 1 कप पानी में 4 लौंग डालकर अच्छी तरह उबाल लीजिए। कुछ ही देर में लौंग का रंग पानी में आने लगेगा और पानी हल्का भूरा हो जाएगा। तब तक गैस बंद कर दीजिए और थोड़ी देर लौंग इस पानी में रहने दीजिए। इससे लौंग का पूरा सत्व पानी में आ जाएगा। जब पानी हल्का गर्म यानी पीने लायक गर्म रह जाए तब इसे काम में लेना चाहिए। इसे पीने के पहले इसमें से लौंग निकाल दीजिए। इस तरह ये खांसी की दवा बनकर तैयार हो जाती है। इस पानी को चाय की तरह पीते रहना चाहिए और जब तक ये गर्म है तभी तक इसे पी लेना चाहिए। पूरा ठंडा होने पर पिएंगे तो ये काम नहीं करेगा या कम काम करेगा। इसे दिन में 2 बार यानी सुबह शाम पी सकते हैं। लौंग के औषधीय गुण इस पानी के साथ शरीर के अंदर चले जाते ही अपना काम तुरंत चालू कर देते हैं। इससे पहले ही दिन खांसी में काफी आराम मिल जाता है। 3 से 4 दिन लगातार इसे लेने से खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है। लौंग शरीर की अंदर से सफाई भी करता है, इसलिए ये इन हानिकारक केमिकल्स वगैरह को भी शरीर से बाहर निकाल देती है। इस तरह ये लौंग का पानी इस विशेष प्रकार की खांसी को भी ठीक करती है। हो सकता है कि इसमें थोड़े दिन लग जाएं, लेकिन ये फायदा जरूर करती है। तो दोस्तों, इस तरह बताई गई इन बहुत ही खास खांसी की रेमेडी से आप खांसी को तेजी से दूर कर सकते हैं।